क्या आपको पता है, जब लंकापति रावण माँ जानकी का अपहरण करके उन्हें ले जा रहे थे, तब पक्षीराज जटायु ने उसे रोकने की कोशिश की। उस प्रयास में जटायु के दोनों पंख कट गए और वो जमीन पर गिर गए। कहा जाता है जमीन पे गिरने के बाद उन्हें बोला गया, क्या हुआ, बड़ा राम नाम जप रहे थे ना, क्या हुआ, कट गए ना पंख। उस पर पक्षीराज बड़ा सुंदर उत्तर देते हैं, कहते हैं, अच्छा हुआ पंख कट गए, यदि नहीं कटते तो मुझे प्रभु को ढूंढना पड़ता। अब ये प्रभु की जिम्मेदारी है कि वो मुझे ढूंढे। याद रखना, यदि जीवन में अच्छा कार्य करते हुए आप पीड़ा में आ जाते हो तो किसी ना किसी रूप में भगवान आपको ढूंढ ही लेते हैं, वो उनकी जिम्मेदारी हो जाती है। जय सिया राम।